दोस्तों, जिसके भी खांसी जुकाम नजला या सांस की दिक्कत होनी, यह दवाई है बहुत ही बढ़िया। बर्थ केयर या ले आयुर्वेदिक है, कोई नुकसान भी को नहीं, बहुत ही बढ़िया दवाई है। एक बार आजमा कर जरूर देखियो। ये देखो, ये नाम है इसका, बहुत ही बढ़िया दवाई है। या धूल की एलर्जी है उस खातर भी बहुत बढ़िया है।